हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लाए हैं साइकिल से चलने वाली वॉशिंग मशीन। आपको दिख रही होगी साइकिल से चलने वाली वॉशिंग मशीन। इसमें पीछे का जो स्ट्रक्चर है आप देख रहे होंगे बिल्कुल साइकिल की तरह है। इसमें आपका जो है यहाँ पर ये पैडल है आपका साइकिल वाला, देख सकते हैं आप आराम से। और इसमें जो हमने अरेंजमेंट किया है आप यहाँ अरेंजमेंट देख सकते हैं हमारा। यहाँ पर हमने बेवल गियर लगाया हुआ है जो हमारी डायरेक्शन को चेंज करता है। ये देखिए यहाँ पर बेवल गियर लगा हुआ है। बेवल गियर क्या करता है, हमारा मोशन की डायरेक्शन को चेंज करता है। आप देख रहे हैं कि मोशन की डायरेक्शन कैसी होगी, ये हॉरिजॉन्टल है और यहाँ से आपकी वर्टिकल डायरेक्शन हो चुकी है। ये हमारी साइकिल की चेन लगी हुई है इस पर। और इसका जो स्ट्रक्चर है आप देखिए इस तरह से जो है ये वॉशिंग मशीन का जो है चक्का इसके अंदर लगा हुआ है जो घूम रहा है। और उसके दो फायदे हैं आपके, अभी हम चला के दिखाएंगे आपको। बैठ के चलाओ जरा। इसमें आप एक्सरसाइज भी कर सकते हैं और साथ के साथ अपने कपड़े वगैरह भी धो सकते हैं। आसानी से आप इसे इस तरह चला सकते हैं और आराम से अपना कपड़े वगैरह जो भी है अपने धो सकते हैं। तो इसके दो फायदे हैं आपके, कपड़े भी आपके धुल जाएंगे और आपके जो है एक्सरसाइज भी हो जाएगी। ठीक है।